एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पाणीपाग को नहीं एक बड़ खबर सामना को आसी। तेबे वर्तमान जहाँकि सूचना मिलूँ आहरी 3 दिन कलबल कर ताती यही 2 जिला को येलो वार्निंग जारी कर आंचलिक पाणीपाग विभाग। तेबे एने केउ सब जिला को येलो वार्निंग जारी कर नहीं पाणीपाग विभाग बा एमडी तरफ कौन रही रिपोर्ट से नहीं वीडियो संपूर्ण अपडेट जाना किंतु ता पूर्व वीडियो को गोटे लाइक करूँ और वीडियो को आपण मान सांगसाथी मान अधिक अधिक मात्रा शेयर करूँ। जदि आम चैनल में आप प्रथम थर वीडियो देखते ताहले एबे ही चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर था बेल आइकन को प्रेस करी ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर रखंतु एवं आपण माने एही वीडियो को केउ जिल्ला देखुछंती आमको निहाती भाबरे गोटिए कमेंट करी जणांतु। पाणीपाग विभाग तरफ मिलिथिबा सूचना अनुसार आगामी 3 दिन पर राज्य में हिट वेव नहीं वार्निंग जारी होईछि। एने पाणीपाग विभाग पक्षर येलो वार्निंग जारी करा जायछि। सेहीपरि एप्रिल 2 तारिख बेलू वर्षा हबार संभावना रही पाणीपाग विभाग पक्षर आकलन करा जायछि। तेबे आसंता 24 घंटा तापमात्रा वृद्धि पाइब। आगामी 3 दिन समेत राति तापमात्रा 2 ରୁ 4 डिग्री सेल्सियस वृद्धि पाइब। तेबे शुक्रवार अर्थात आज केतेक स्थान में 40 डिग्री किंबा ताठारु अधिक तापमात्रा रहीपारे बोली पाणीपाग विभाग पक्षरु सूचना दिया जायछि। एपरिकी गोटे किंबा 2टी जिले में हिट वेव नहीं वार्निंग जारी करा जायछि। 28 तारिख अर्थात आज संबलपुर और बौद्ध जिला को येलो वार्निंग जारी करा जायछि। सेहीपरि 29 तारिख में झारसुगुड़ा संबलपुर बौद्ध सुवर्णपुर बलांगीर और कलाहांडी जिला को येलो वार्निंग जारी करा जायछि। 30 तारिख में बरगढ़ सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा संबलपुर बौद्ध सोनपुर बलांगीर और कलाहांडी जिला को येलो वार्निंग जारी करा जायछि। आसंता 30 तारिख पर तापमात्रा 2 डिग्री कमिबो। सेहीपरि 2 तारिख बेलू वर्षा हबार संभावना रही बोली आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षर सतर्क सूचना जारी करा जायछि। सेथिपई आपण माने सतर्क रुहंतु। ब्यूरो रिपोर्ट जागरण टीवी।